मध्य प्रदेश तक है मध्य प्रदेश के करोड़ों लोगों की भरोसेमंद आवाज। मध्य प्रदेश तक न्यूज, खबर तो दिखेगी, अंजाम चाहे जो हो। मां शारदा मंदिर पहाड़ी में दामोदर रोपवे द्वारा संचालित रोपवे में अचानक खराबी आ जाने से ट्रालियों में बैठे भक्त हवा में ही लटकते रहे। भक्त त्रिकूट पर्वत पर स्थित मां शारदा देवी मंदिर के दर्शन करने जा रहे थे। सभी श्रद्धालु सुबह के समय रोपवे के द्वारा दर्शन करने जा रहे थे, तभी रोपवे रुक गया। करीब 45 मिनट तक हवा में लटकते रहे भक्तगण। इस दौरान भक्तों में चीख पुकार मच गई। हवा में झूलते हुए ट्रॉलियों में सवार यात्री और बच्चे सहित अपनी बारी को इंतजार कर रहे थे। श्रद्धालु भी प्यास के कारण तड़पने लगे। तभी आपदा प्रबंधन ने रेस्क्यू शुरू किया और सुरक्षित तरीके से सभी श्रद्धालुओं को रस्सी के सहारे नीचे उतारा गया। यह सारी कहानी आज सुबह मॉक ड्रिल में देखने को मिली और सफलतापूर्वक मॉक ड्रिल संपन्न हुआ। इस दौरान दामोदर रोपवे कंपनी द्वारा पहले से सूचना जारी कर सुबह 7 बजे से लेकर दोपहर 12 बजे तक रोपवे बंद रखा गया था। इस दौरान बता दें आपको कि रोपवे का जब मॉक ड्रिल किया जा रहा था तो उस टाइम पे मैहर तहसीलदार जितेंद्र सिंह पटेल के साथ रोपवे प्रबंधन के आपदा प्रबंधक कर्मचारी और अधिकारी मौजूद रहे। न बेमतलब के मुद्दे, न बेमतलब की बहस। खबर सिटी से लेकर गांव तक की, संसद से लेकर सड़क तक की, मध्य प्रदेश तक है मध्य प्रदेश के करोड़ों लोगों की भरोसेमंद आवाज। मध्य प्रदेश तक न्यूज, खबर तो दिखेगी, अंजाम चाहे जो हो।